भारत ने ये लगातार साफ किया है, बार बार हमारे सेना के अधिकारी सामने आते हैं और ये बात साफ करते हैं कि शुरुआत आपकी तरफ से की गई थी। पहलगाम में आतंक फैलाने के साथ हमने उसका हिसाब चुकता किया है और इसके बाद अगर किसी भी तरीके का हमला भारत की ओर किया जाता है पाकिस्तान की तरफ से तो बख्शे नहीं जाएंगे वो लोग। लेकिन ये तस्वीरें इस वक्त हैरान कर रही हैं, परेशान कर रही हैं। जम्मू के आसमान में किस तरीके के फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स देखे गए हैं, इस वक्त आप तस्वीरें सीधे देख रहे हैं। बहुत बड़ी हिमाकत पाकिस्तान की तरफ से की गई है। मेरे सहयोगी अजय बाचलू अखनूर में इस वक्त मौजूद है, जो बता रहे हैं कि अखनूर में इस वक्त कंप्लीट ब्लैकआउट है। सांबा से भी यही जानकारी सामने आ रही है और जम्मू के आसमान में फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स देखे गए हैं जिन्हें सेना ने गिरा भी दिया है। और क्या कुछ अपडेट मिल पा रहे हैं अजय? देखिए प्रतिमा, अगर आप सुन पा रहे हैं, हम इस समय सांबा में हैं। सांबा में कुछ लोग हमारे साथ हैं। क्या नाम है आपका? मेरा नाम जोगिंदर कुमार है। मैं अखनूर में हूँ। प्रतिमा, क्या कुछ देखा अभी आपने आसमान में? देखिए आसमान में ऐसे चल रहा है कि जैसे लाल लाल रंग के गुब्बारे बड़ी स्पीड से जा रहे हो ना, कोई गोले जैसे गोले की तरह और चल रहे हैं और स्पीड से टकरा रहे हैं आपस में। दोनों यहाँ से जा रहे हैं और उधर से आ रहे हैं, टकरा रहे हैं। उसके बाद बहुत जोर से धमाका हो रहा है। उसके बाद ऐसा हो रहा है कि हमें पता नहीं चल रहा है क्या हो रहा है, नहीं क्या हो रहा है। लाइट बंद कर दी है? लाइट बिल्कुल ऑफ है। कुछ लोग इस रूल को फॉलो नहीं कर रहे हैं। हम सोच रहे हैं कि इस रूल को फॉलो किया जाए, इस रूल को फॉलो किया जाए। और मेरे पीछे देखिए आप प्रतिमा, बिल्कुल अंधेरा है, गुप है। और जैसे आपने भी कुछ लाइट्स देखी? हाँ सर, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, दोनों तरफ से आ रही है। किस रंग की लाइट? रेड रेड। हाँ रेड लाइट। पूरा आसमान में दिख रहा? हाँ पूरा आसमान में टकरा रही थी? हाँ आपस में ऐसा टकराई थी। हाँ लोगों ने बिल्कुल लाइट को ऑफ भी किया है। कुछ लोग हैं जो रूल नहीं फॉलो करते हैं, बस ये है। तो अब यहाँ पर आप देखें प्रतिमा, जिस तरह से ये स्थानीय नागरिक हैं यहाँ अखनूर के, ये लगातार बता रहे हैं कि आसमान में लाइट्स दिखाई दी और लाल रंग के गुब्बारे से दिखाई दिए और दोनों तरफ से जो है उनको टकरा रहे थे। मतलब साफ है कि जो इंडिया का डिफेंस सिस्टम है वो उनको निस्तेनाबूद करने के लिए लगातार कार्रवाई कर रहा था। और यहाँ पर सायरन भी लगातार, प्रतिमा बता रहा हूँ कि बज रहा है। लोग यहाँ पर घरों से बाहर हैं। मैं कैमरामैन से कहूँगा, देखिए मेरे पीछे जो है ये रिहायशी इलाका है। किस तरह से पूरे इलाके को यहाँ पर जो है ब्लैकआउट कर दिया गया है। पूरे इलाके की लाइट्स बंद है। मेरे पीछे आप देखिए ये सड़क है, सिर्फ आप देखिए लोग टॉर्च लेकर आ रहे हैं। और ये जो सड़क है यहाँ पर जो लोग निकल रहे हैं, सिर्फ यहाँ पर गाड़ियों की जो है लाइट्स आपको दिखाई देंगी। बाकी पूरा इलाका जो है वो अंधेरे में गुप है। और जो लोग अपने घरों से बाहर थे वो अब यहाँ पर लाइट्स आप अगर देख पा रही हो प्रतिमा, वो देखिए मेरे पीछे। अजय एक चीज क्लियर कीजिए, जो धमाकों की आवाज आ रही है, क्या आपके आसपास भी कोई धमाके की आवाज आप सुन पा रहे हैं? देखिए कुछ समय पहले तक यहाँ अखनूर में भी लगातार धमाकों की आवाज़ें जो हैं वो आ रही थी, लेकिन फिलहाल आसमान यहाँ बिल्कुल साफ है। यहाँ इस तरह के धमाकों की आवाज़ फिलहाल नहीं आ रही है। लेकिन हाँ, रिपोर्ट्स जो आ रही हैं उनके मुताबिक ये पूरा अंतर्राष्ट्रीय सीमा का इलाका है प्रतिमा, जहाँ इस तरह की गुस्ताखी को पाकिस्तान ने अंजाम दिया है। जम्मू में भी जगह जगह से ऐसी खबरें आ रही हैं कि जम्मू में भी आसमान पर कुछ बैलून से दिखे हैं लाल रंग के। और जो अभी सूत्र बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान के कुछ फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स थे जिनको डिटेक्ट किया है हमारे सिस्टम ने। और उसके बाद जो यहाँ पर, क्योंकि जम्मू आपको पता है आज सुबह भी टारगेट किया गया था पाकिस्तान से, जिसे हमारे सिस्टम ने विफल कर दिया है। उसके बाद अब सरफेस टू एयर मिसाइल्स के जरिए उन्हें जो है वो गिराने की कोशिश की जा रही है। और जैसा यहाँ लोग भी बता रहे हैं प्रतिमा की बैलून्स आपस में टकरा रहे हैं। मतलब जो कि एयर डिफेंस सिस्टम था वो एक्टिवेट हो चुका है और अब तक जो है जो टकराने की आवाजें हैं और उन्हीं से धमाके हो रहे हैं, ऐसा बताया जा रहा है प्रतिमा। और लगातार अब इस तरह की कार्रवाई को यहां अंजाम दिया गया है।